रक्त बोलते हैं। ठीक है भाई, ब्लड एक संयोजिक ऊतक है। क्या है कि ये संयोजिक ऊतक है। ठीक है, ब्लड का पीएच मान जो है, इसका पीएच मान 7.4 होता है। ब्लड का पीएच मान कितना होता है? 7.4 होता है। ब्लड का पीएच मान कितना होता है? 7.4 होता है। नंबर 3 पॉइंट, जितना हमारे शरीर का भार होता है उसका 7%, जितना हमारे शरीर का वजन होता है उसके 7% हमारे अंदर ब्लड होता है। ठीक है, शरीर के भार का 7% हमारे अंदर ब्लड होता है। और 4th पॉइंट, ब्लड के जो अध्ययन होता है, ब्लड के अध्ययन को हम हीमेटोलॉजी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हीमेटोलॉजी। ठीक है, हीमेटोलॉजी बोलते हैं। ठीक है, एक स्वस्थ व्यक्ति में 5 से 6 लीटर ब्लड होता है। ठीक है भाई, और जो ब्लड का रंग लाल होता है वो आरबीसी के अंदर एचबी होता है, जिसको हम हीमोग्लोबिन बोलते हैं, उसके कारण होता है। ठीक है, अब देखो आगे भाई, ब्लड के अंदर 2 चीजें होती हैं। कौन सी? एक प्लाज्मा और एक रुधिराणु। रुधिराणु, प्लाज्मा 55% होता है और रुधिराणु 45% होता है। इस 55% में 90% तो जल होता है और 10% बाकी चीज़ें होती हैं। इसके अंदर हमारे आते हैं आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स, ठीक है। अब इनको बारी बारी पढ़ते हैं। देखो, मैन करवाया जाएगा, पर इनमें से पेपर में आ जाएगा आपके में। ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सबसे पहले आरबीसी देखते हैं। आरबीसी की फुल फॉर्म होती है रेड ब्लड सेल। रेड ब्लड सेल, जिसको हम लाल रक्त कणिकाएं बोलते हैं। ठीक है, अब देखो आरबीसी का कार्य क्या होता है, ये ऑक्सीजन को शरीर के अन्य भागों तक पहुंचाता है। ठीक है भाई, अब देखो इसका जीवन काल, इसका जीवन काल होता है आरबीसी का 120 दिन का। इसका जीवन काल कितना होता है? 120 दिन का। और जो निर्माण होता है अस्थि मंजा में। किस में बोला मैंने? अस्थि मंजा में, जिसको हम इंग्लिश में बोन मैरो बोलते हैं। बोन मैरो, ठीक है। और इसकी जो मृत्यु होती है सप्लीन में। इसको हिंदी में बोलते हैं पलैया। सप्लीन को हम आरबीसी का कब्रिस्तान भी कहते हैं। इसको सप्लीन को हम क्या कहते हैं? आरबीसी का कब्रिस्तान भी कहते हैं। ठीक है, मैन करवाएंगे। ठीक है, अब देखो आरबीसी में 2 धातु होती हैं। कौन कौन सी? एक तो लोहा और एक एचबी। एचपी का मतलब हीमोग्लोबिन प्रोटीन। ठीक है, ग्लोबिन प्रोटीन। ठीक है, और एक लोहा धातु। ठीक है, आरबीसी की कमी से हमको अनीमिया रोग हो जाता है। कौन सा रोग हो जाता है? अनीमिया रोग हो जाता है। अनीमिया रोग हो जाता है। ठीक है, एक चीज याद रखना है, एनीमिया अगर पेपर में ये पूछे एनीमिया रोग होता है आरबीसी की कमी से या ब्लड की कमी से, भाई ये ब्लड की कमी से नहीं एनीमिया रोग होता, ये आरबीसी की कमी से एनीमिया रोग होता है, ना कि ब्लड की कमी से एनीमिया रोग होता है। ये चीज आपको याद रखनी है। ठीक है, आगे पढ़ते हैं। अब देखो डब्ल्यूबीसी को बोलते हैं व्हाइट ब्लड सेल। ठीक है, अब देखो आगे, जो डब्ल्यूबीसी का रासायनिक नाम है, इसका रासायनिक नाम भी याद रख लेना आप। इसका रासायनिक नाम हम ल्यूकोसाइट होता है। इसके रासायनिक नाम क्या है? ल्यूकोसाइट। ठीक है, अब देखो फिर वही इसका जीवन काल, डब्ल्यूबीसी का जीवन काल 3 से 4 दिन का होता है। ठीक है भाई, डब्ल्यूबीसी की कमी से हमको ल्यूकोपीनिया रोग हो जाता है। ल्यूकोपीनिया रोग हो जाता है।
ल्यूकोपीनिया रोग हो जाता है। और इसकी WBC का अधिक होना ल्यूकेमिया रोग को हम ब्लड कैंसर के नाम से भी जानते हैं। ब्लड कैंसर नामक रोग है ये ल्यूकेमिया। ये याद रखना है, कमी से तो ल्यूकोपीनिया रोग होता है और अधिक से ल्यूकेमिया रोग होता है। ये दोनों चीज याद रखना। वही फिर इसका निर्माण वही बोन मैरो में, अस्थि मज्जा में, ठीक है, बोन मैरो में होता है। आगे देखते हैं एक हीमोफीलिया है रोग। हीमोफीलिया में क्या होता है मैं ये बताता हूँ आपको। जो ये हीमोफीलिया है, इसमें हीमोफीलिया नामक रोग में रक्त का थक्का नहीं जमता। क्या नहीं होता? रक्त का थक्का नहीं जमता। और रक्त का थक्का जमाने में कौन सा विटामिन सहायक है? विटामिन के रक्त का थक्का जमाने में सहायक है, मैंने बताया था, ठीक है। अब देखते हैं ब्लड ग्रुप। सबसे पहले ब्लड ग्रुप की खोज किसने की? कोर लैंडस्टीनर ने ब्लड ग्रुप की खोज की, ठीक है। ब्लड ग्रुप आप सभी को पता है कौन कौन से होते हैं, ए बी और ओ। इसमें इंपॉर्टेंट ए बी और ओ है। जो ए बी है ये यूनिवर्सल रिसिप्ट है, जिसको हम सर्वाग्राही बोलते हैं, मतलब कि ये सभी का ब्लड ले लेता है। और जो ये ओ है ये यूनिवर्सल डोनर है, यूनिवर्सल डोनर, ये सभी को अपना ब्लड दान दे सकता है, या ठीक है, इसको हम बोलते हैं स्रोतदाता। और ए बी है यूनिवर्सल रिसिप्ट, मतलब कि सभी का ग्रहण कर लेता है, इसको हम बोलते हैं सर्वाग्राही, ठीक है। ये ब्लड का चैप्टर था। आगे करते हैं। अब एक चीज और याद रख लो आप, जो ये कोर लैंडस्टीनर है, इसको 1930 ईस्वी में नोबेल पुरस्कार भी मिला था, ठीक है। इसको क्या मिला था? नोबेल पुरस्कार भी मिला था। आगे देखते हैं। अब देखो हृदय के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले वही जो मेल और फीमेल के जो हार्ट का भार है, दोनों का अलग अलग होता है। क्या होता है? जो मेल का भार होता है ये 350 ग्राम होता है, और जो ये फीमेल का होता है, फीमेल का 300 ग्राम होता है। सबसे पहली बात तो यही, मेल का कितना होता है? 350 ग्राम, और फीमेल का कितना? 300 ग्राम। देखो भाई, मैं करवाऊंगा, फुल डिटेल में तो करवाऊंगा नहीं, ये बता दिया, क्योंकि जो फुल डिटेल के हैं वो अपने पहले वाले चैप्टर पे मैंने पहले वाले यूट्यूब चैनल पर डाल रखे हैं, ठीक है। और टाइम भी कम है वैसे भी। अब आगे देखो। अब कोष्टक देखते हैं। इसमें चैम्बर जिसको बोलते हैं, इनमें से अक्सर चैम्बर ही पूछता है। चैम्बर, भाग, कोष्टक, भाग भी बोल सकते हैं हम इसको, कोष्टक भी बोल देता हो इंग्लिश हिंदी में, तो कंफ्यूज नहीं होना है। अब देखो, मनुष्य के अंदर 4 चैम्बर होते हैं, ठीक है। और मेंढक के अंदर 3 चैम्बर होते हैं, व्हेल के अंदर 4 चैम्बर, मगरमच्छ के अंदर 4, और मछली के अंदर 2, और मछली के अंदर 2। अगर इस तरीके से याद ना हो तो एक चीज ये याद ध्यान रख लो, जो उभयचर होगा, जो भी उभयचर होगा उसके अंदर 3। उभयचर का मतलब जो पानी में भी रह ले और बाहर भी रह ले, जैसे कि मेंढक है, 3 होंगे। और मनुष्य और तथा स्तनधारी जो भी होगा, स्तनधारी, मनुष्य और स्तनधारियों में 4 चैम्बर होंगे, ठीक है। ये चीज याद रख लेना, उभयचर में 3 और मनुष्य और स्तनधारियों में 4 चैम्बर। और सबसे ज्यादा चैम्बर होते हैं चैम्बर 13। किसमें? कॉकरोच में। कॉकरोच में सबसे ज्यादा चैम्बर होते हैं। कितने होते हैं? 13 चैम्बर होते हैं। आई बात समझ में? आगे देखते हैं भाई। जो हार्ट का संकुचन है ना, उसको तो हम बोलते हैं सिस्टोल। हार्ट का जो संकुचन है इसको तो हम बोलते हैं सिस्टोल। और जो हार्ट का फैलाव है ना, फैलाव, इसको हम बोलते हैं डायस्टोल।
ये मैंने क्यों बताया, ये मैंने इसलिए बताया क्योंकि एक सिस्टोल से, ठीक है, और एक डायस्टोल से मिलकर हार्ट बीट बनती है। क्या बनती है? हार्ट बीट बनती है। ठीक है, एक सिस्टोल से और एक डायस्टोल से मिलकर हार्ट बीट बनती है, जिसको 0.85 सेकंड का समय लगता है। ठीक है, 0.85 सेकंड का समय लगता है। अब देखो, मेल और फीमेल, भाई 1 मिनट में कितना दिल धड़कता हमारा। ठीक है, देखो जो मेल का है ये 64 से 72 बार, ये चीज़ पूरी याद रख लेनी है। 64 से 72, ओनली 72 नहीं, पेपर में कई बार 72 की बजाय 70 दे देगा, 74 दे देगा और 72 नहीं देगा। ठीक है, 70 दे देगा, 74 दे देगा और 72 नहीं देगा। तो ये याद रखना है, 72 से ऊपर नहीं मेल में, 64 से 72, ये पूरा याद रखना। भी पीछे पेपर में एक में पूछा भी गया था। ठीक है, जो ये फीमेल का है, फीमेल का 72 से 80 ऊपर है। अगर एवरेज देगा तो दोनों का 72। ठीक है, अगर पेपर में 72 ऑप्शन में है तो 72 लगाएंगे, अगर 72 ऑप्शन में नहीं है तो फिर आपको पूछेगा एक मनुष्य का या किसका। ठीक है, वो आपको बता देना है। ठीक है, 64 से मेल का 64 से 72 और फीमेल का 72 से 80, ये आपको याद रखना है। और एक चीज़ और याद रख लो, नवजात शिशु जो होता है उसका 1 मिनट में 140 से 150 बार धड़कता है। ठीक है, और नंबर 1 पॉइंट, जो ब्लू व्हेल है, ब्लू व्हेल की जो हार्ट बीट है वो सबसे कम धड़कती है। सबसे कम पूछ ले बाई चांस, सबसे कम किसकी हार्ट बीट है? ब्लू व्हेल की है। कितनी है? 15। ठीक है, और नंबर 2, सबसे ज्यादा किसकी है? सबसे ज्यादा धड़कती है भाई गौरैया की। किसकी? गौरैया की। कितनी धड़कती है गौरैया की? 800 से 900। गौरैया की कितनी धड़कती है? 800 से 900। और ब्लू व्हेल की कितनी? 15। आगे देखते हैं। अब देखो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है ये भी, जो हार्ट की ध्वनि होती है उसको हम किससे मापते हैं? हार्ट की ध्वनि को किससे मापते हैं? इसको हम स्टेथोस्कोप से मापते हैं, जो डॉक्टर गले में लगाए रखता है। ठीक है, स्टेथोस्कोप से मापते हैं। ठीक है, अब देखो जो हार्ट की क्या कहते हैं, ईसीजी के नाम से भी बोला जाता है बीमारी को। ईसीजी का मतलब होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। ठीक है, और जो मस्तिष्क में आता है, मस्तिष्क में ईईजी आता है। ठीक है, ये दोनों चीज अलग है। अब रक्तचाप देखते हैं। रक्तदाब को किससे मापते हैं? स्फीगोमीटर से। स्फीगोमैनोमीटर से। रक्तचाप दाब को किससे मापते हैं हम? स्फीगोमैनोमीटर से। जो हमारा नॉर्मल प्रेशर होता है, नॉर्मल प्रेशर हमारा 120 से 80, ठीक है, मिलीमीटर ऑफ एचजी। और जो हमारा लो प्रेशर होता है, लो प्रेशर होता है हमारा 90 से 70, ठीक है, जिसको हम हाइपोटेंशन भी बोलते हैं। और हमारा हाई प्रेशर होता है, ये क्या? लो ब्लड प्रेशर, हाई ब्लड प्रेशर, ठीक है, ये होता है हमारा 140 से 90। इसको हम बोलते हैं हाइपरटेंशन। ये चीज़ आपको याद रखनी है। नॉर्मल कितना होता है हमारा? नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना होता है? 120 से 80। 120/80, ना कि 80/120, दोनों गलत हो जाएंगे। पूरा यही याद रखना है, 120 से 80। और कम वाला होता है 90 से 70 और ज़्यादा वाला होता है 140 से 90। ठीक है, ये दोनों चीज़ आपको याद रखनी है। 2 पॉइंट और याद रख लो। जो हमारा नेचुरल हार्ट है, नेचुरल हार्ट
नेचुरल हार्ट का जो विश्व में ट्रांसफर किया था सबसे पहले डॉक्टर क्रिश्चियन बेनार्ड ने किया था। विश्व में ट्रांसफर किसने किया था? सबसे पहले डॉक्टर क्रिश्चियन बेनार्ड ने, डॉक्टर क्रिश्चियन बेनार्ड ने किया था। कब किया था ये किया था 1978 में, 1978 में किया था। ये ऑस्ट्रेलिया के थे, ठीक है। और भारत में सबसे पहले किया था डॉक्टर वेणुगोपाल ने, इन्होंने किया था 1994 में। कब किया था? 1994 में। जो हार्ट बीट की ध्वनि, इसको हम लब या डब भी बोल देते हैं, लब या डब, ठीक है। और जो शरीर से हृदय की रक्त शिराएं ले जाती हैं, शरीर से हृदय की तरफ खून को शिराएं लेके जाती हैं, ठीक है। ये याद रखना आपने, पहले शरीर आया तो शिराएं हो गया, ठीक है। और हृदय से शरीर की तरफ धमनियां लेके जाती हैं, ठीक है। बस ये याद रख लो, पहले शरीर आएगा तो शिरा हो जाएगा, पहले शरीर आएगा तो शिरा हो जाएगा, हृदय से धमनी हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं अब अगला चैप्टर है, देखो साउंड। भाई साउंड को हम डेसिबल से मापते हैं, किससे? डेसिबल से, जिसको हम डीबी से डिनोट करते हैं, ठीक है। साउंड को किससे मापते हैं? हम डेसिबल से, जिसको हम डीबी से डिनोट करते हैं, ठीक है। सबसे ज़्यादा साउंड सभी में होती है भाई, ठोस, द्रव, गैस। मैं सबसे ज़्यादा बताता हूँ, सबसे ज़्यादा जो साउंड है वो ठोसों में होगी और सबसे कम गैसों में होगी। सबसे ज़्यादा किस में? ठोसों में, और सबसे कम किस में? गैसों में, ठीक है। अब इसी तरह देखो स्टील, मैंने स्टील बोल दिया, और स्टील में, अब स्टील क्या है? स्टील तो भाई ठोस है, तो स्टील में नॉर्मल सी बात है, सबसे ज़्यादा होगी, ठीक है। अब देखो साउंड वेव, साउंड वेव 3 प्रकार की होती हैं। नंबर 1 सर्वय तरंगे, नंबर 2 अपसर्वय तरंगे, और नंबर 3 परासर्वय तरंगे। इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट जरूर याद रखना आपको, ये तीनों साउंड वेव। अब सर्वय तरंगे होती हैं 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज तक, पहले यही याद रखो। सर्वय तरंगे 20 से लेकर 20,000 तक, और ये अपरासर्वय तरंगे होती हैं 20 हर्ट्ज से लेस देन, मतलब कि इससे कम, और परासर्वय तरंगे होती हैं मोर देन, मतलब कि 20,000 से ज़्यादा, 20,000 से ज़्यादा। अब देखो जो 20 से 20,000 की होती हैं, इसको हम सुन सकते हैं, इसको मनुष्य सुन सकता है, इसको हम सुन सकते हैं। पेपर में पूछेगा कौन सी तरंगे हम सुन सकते हैं, या ये दे देगा 20H से 20,000, 20H कम, 20,000 से ज़्यादा, बताओ इनमें से कौन सी तरंगे हम सुन सकते हैं? कौन सी सुन सकते हैं? सर्वय तरंगे। सर्वय तरंगे कहाँ से कहाँ तक होती हैं? 20 से लेकर 20,000 तक, ठीक है। अपरासर्वय तरंगे, इसको हम सुन नहीं सकते भाई, इसको हम सुन नहीं सकते, ठीक है। और क्या बोलते हैं, इसमें अपरासर्वय तरंगे में जैसे कि हमारी हृदय की धड़कन है, उसको हम सुन नहीं सकते, ये इसी के अंदर आती हैं, ठीक है। जो परासर्वय तरंगे होती हैं, इसमें जो परासर्वय तरंगे होती हैं, इनको कुत्ता, बिल्ली, चमगादड़
ये सुन सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले सर्वतरंगी मनुष्य सुन सकता है 20 से 20,000 तक। अपराग सर्वतरंगी हम सुन नहीं सकते, 20 से कम। और पराग सर्वतरंगी कुत्ता, बिल्ली, चमगादड़ ये सुन सकते हैं जो मोर देन 20,000 से ज़्यादा होती हैं। अब देखो थोड़ा हमें 3-4 पॉइंट पराग सर्वतरंगी के बारे में और बताता हूँ। देखो पराग सर्वतरंगी जो हैं इनका उपयोग होता है संकेत भेजने के लिए। संकेत भेजने के लिए पराग सर्वतरंगी का प्रयोग होता है। दूसरी बात, जो समुद्र की गहराई है, गहराई का पता लगाने के लिए भी इनका प्रयोग होता है। समुद्र की गहराई का पता लगाने के लिए भी पराग सर्वतरंगों का प्रयोग होता है। अब दूसरी बात, एक आपने नाम सुना होगा फेदोमीटर। क्या नाम सुना होगा? मोस्ट इम्पोर्टेंट है फेदोमीटर। भाई फेदोमीटर से भी हम समुद्र की गहराई का पता लगाते हैं। ठीक है, ये चीज़ याद रख लेना है। पराग सर्वतरंगी भी समुद्री गहराई का पता लगाने में काम आती है। और जो फेदोमीटर है, फेदोमीटर डायरेक्ट पूछेगा, ये ऑप्शन में होगा। फेदोमीटर समुद्र की गहराई का पता लगाता है। ठीक है, और एक चीज़ है समुद्र की सोनार देखो सोनार क्या आता है, ये डाउट नहीं होना, इनमें कंफ्यूज नहीं होना है। फेदोमीटर से तो हम समुद्र की गहराई का पता लगाते हैं, और ये सोनार है, सोनार से क्या होता है, जो समुद्र में वस्तुओं का पता लगाता है। समुद्र के अंदर हम किसी भी वस्तु को ढूंढते हैं, कोई भी चीज गिरी हुई है, ये सोनार तो उसका पता लगाता है, और फेदोमीटर गहराई का पता लगाता है। अगर पेपर में गहराई पूछे तो फेदोमीटर लगाएंगे, अगर ये पूछे वस्तुओं को किससे ढूंढते हैं समुद्र में या पता कैसे लगाते हैं वस्तुओं का, तो सोनार से। इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होना। आगे देखते हैं। अब देखते हैं ध्वनि की चाल किस में कितनी होती है। काफ़ी बार पूछता है ध्वनि की चाल। वैसे तो मैंने बता दिया था ठोसों में ज़्यादा होती है और गैसों में कम होती है। जिस बच्चे को ये पता होगा भाई ऑप्शन में से 4 ऑप्शन में से कौन सी चीज़ ठोस है, उसमें सबसे ज़्यादा होगी। फिर भी चलो बता देता हूँ भाई। वैक्यूम को हम बोलते हैं निर्वात। निर्वात पर ध्वनि की चाल 0 होगी। निर्वात पर ध्वनि की जो चाल है कितनी होगी? 0। ठीक है, निर्वात पर ध्वनि की चाल कितनी होगी? 0। अब देखो वायु में 343 या कई बुकों में आपको 332 मीटर सेकंड मिलेगा। ठीक है, और पानी क्या है? द्रव में 1484 मीटर सेकंड, और लोहे में 5730, और स्टील में 5790, और एल्यूमिनियम में 6420। ठीक है, एल्यूमिनियम भाई बिल्कुल ठोस होगा, ये भी स्टील भी ठोस है। ठीक है, इस तरह इनका आपको क्रम याद कर लेना। अगर पेपर में देगा तो इन्हीं में से देता है। ठीक है, इन्हीं में से 4 ऑप्शन देगा, और इन्हीं में से पूछेगा कौन सा सबसे ज़्यादा है। सबसे ज़्यादा एल्यूमिनियम, पेपर में ज़्यादातर एल्यूमिनियम नहीं देता, स्टील, लोहा, पानी, वायु देता है। तो किस में सबसे ज़्यादा होगी? स्टील में सबसे ज़्यादा होगी। ठीक है, ये ध्वनि की चाल है। अब देखते हैं आगे। देखो साधारण बातचीत के लिए हमारी ध्वनि होती है 30 से 40 डेसिबल, और जोर से बातचीत करते हैं तो हमारी ध्वनि होती है 50 से 60 डेसिबल। 80 डेसिबल से ज़्यादा वाली ध्वनि या 80 डेसिबल वाली ध्वनि हमारे लिए हानिकारक होती है। जैसे कि जो डीजे वगैरह की ध्वनि है ये हमारे लिए हानिकारक होती है। और सबसे ज़्यादा भाई 140 डेसिबल होती है। 140 डेसिबल होती है, जेट इंजन की होती है, जिसको हम सुनते ही बहरे हो जाते हैं। ठीक है, अब देखो अनुप्रस्थ और एक होता है अनुप्रस्थ तरंग, और एक होता है अनुदैर्घ्य तरंग। ये दोनों क्या होती हैं? देखो एक बार बता देता हूँ आपको। जो अनुप्रस्थ तरंग होती है, कोई भी चीज़, जैसे कि मैं पानी में कोई पत्थर फेंकता हूँ, ऊपर की तरफ दिखाई देता है तो अनुप्रस्थ की तरंग के कारण दिखाई देता है। ऊपर की तरफ दिखाई देना ये अनुप्रस्थ के कारण दिखाई देता है। और कोई भी चीज़ मैं पानी में फेंकता हूँ तो वो नीचे की तरफ दिखाई देती है, तो वो अनुदैर्घ्य के कारण दिखाई देता है नीचे की तरफ। ठीक है, अब देखो कई बार मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न भी भाई। आदमी और शेर, और भाई लड़की और मच्छर,
ये क्या लिखा मैंने भाई, आदमी और शेर की आवाज़ मोटी होती है। क्यों होती है? मोटी आवाज़ होती है। और औरतों की आवाज़ या लड़कियों की आवाज़ पतली होती है। क्यों होती है? ये पूछ लेगा। क्यों होती है? देखो, जो आदमी की मोटी आवाज़ इसलिए होती है क्योंकि इसमें लो पिच होता है। क्या होता है? लो पिच। और इनमें हाई पिच होता है। ठीक है, ये कैसे याद रखना आपको? आदमी मोटी है तो लो आएगा, पतली है तो हाई आएगा। ठीक है, कम का ऊंचा रहेगा और ज़्यादा का कम रहेगा। ठीक है, आदमी की में क्यों मोटी आवाज़ होती है? लो पिच के कारण। और लड़कियों की या मच्छरों की आवाज़ पतली क्यों होती है? हाई पिच के कारण। ठीक है, और वायु में 1 डिग्री सेल्सियस तापमान कम होने पर, वायु में 1 डिग्री सेल्सियस तापमान कम होने पर ध्वनि की चाल जो होती है, ध्वनि की चाल जो होती है वो 0.61 मीटर सेकंड, ठीक है, बढ़ जाती है। ठीक है, ध्वनि की वायु में 1 डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ने पर ध्वनि की चाल 0.61 मीटर सेकंड हो जाती है। ठीक है, ये अपना ध्वनि वाला चैप्टर था, हार्ट का कर लिया। बाकी 3 चैप्टर कर लिए और हम आगे करेंगे स्पीड से, इसी तरह कवर करेंगे एक बार। ठीक है, अब देखो आगे लाइट, प्रकाश वाला चैप्टर भी कर लेते हैं इसी में भाई, धीरे धीरे। ठीक है, थोड़ा स्पीड को तेज ही रखेंगे, मेन चीज़ें बताई जाएंगी। देखो, प्रकाश सबसे पहले तो यह एक अनुप्रस्थ तरंग है और विद्युत चुंबकीय तरंग है। क्या ये? अनुप्रस्थ तरंग और विद्युत चुंबकीय तरंग, ठीक है। अब देखो, जो प्रकाश के वेग की गणना है, प्रकाश के वेग की गणना किसने की? रोमर ने की। ठीक है, प्रकाश के वेग की गणना किसने की? रोमर ने की। ठीक है, वायु और निर्वात में प्रकाश की चाल सबसे कम होती है। किसमें? वायु और निर्वात को हम वैक्यूम बोलते हैं। प्रकाश की चाल सबसे कम होती है। ठीक है, अब देखो, सूर्य का जो प्रकाश है, सूर्य का प्रकाश जमीन तक आने में कितना समय लगता है? लगभग 500 सेकंड का समय लगता है। मतलब कि 8 मिनट और 20 सेकंड का समय लगता है। पेपर में कई बार 8 मिनट और 16 सेकंड भी दे देगा। ठीक है, तो 16 भी ठीक है और 20 भी ठीक है। ठीक है, लगभग 500 सेकंड का समय लगता है, 8 मिनट और 16 सेकंड या 8 मिनट 20 सेकंड। ठीक है, और चंद्रमा का प्रकाश जमीन तक आने में 1 मिनट 28 सेकंड का समय लगता है। ठीक है, चंद्रमा का 1 मिनट 28 सेकंड और सूर्य का 8 मिनट 16 या 20। ठीक है, आगे देखते हैं। अब देखो आगे, प्रकाश का अपवर्तन, जिसको हम रिफ्रैक्शन बोलते हैं। प्रकाश के अपवर्तन में वे चीजें आती हैं जैसे कि किसी पेंसिल का पानी में टेढ़ा दिखाई देना, पानी में पड़े हुए सिक्के का ऊपर की तरफ दिखाई देना, तारों का टिमटिमाना। ठीक है, ये सभी प्रकाश के अपवर्तन में आती हैं। लिखने की कोई जरूरत नहीं, बता देता हूं वैसे भाई, फिर सुन लो। किसी पेंसिल का पानी में टेढ़ा दिखाई देना, चलो लिख देता हूं। किसी पेंसिल में पानी का टेढ़ा दिखाई देना, तारों का टिमटिमाना। पेपर में पूछेगा तारों का टिमटिमाना किसके अंदर आता है? प्रकाश के अपवर्तन के अंदर। और सिक्के का ऊपर की तरफ उभरा दिखाई देना, किसमें? जैसे पानी में हम कोई भी चीज फेंकते हैं वो ऊपर की तरफ उभरा दिखाई देना, और प्रकाश के अपवर्तन में आते हैं। ठीक है, सिक्के का उभरा हुआ दिखाई देना, ये सभी प्रकाश के अपवर्तन में आते हैं। दूसरा पढ़ते हैं नेक्स्ट, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। पूर्ण आंतरिक परावर्तन, जिसको हम टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन बोलते हैं। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। ठीक है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। इसमें क्या होता है? नंबर 1, हीरे की चमक परावर्तन के कारण होती है, पूर्ण के कारण हीरे की चमक। ठीक है, और नंबर 2,
कांच का चटका हुआ भाग चमकीला जो दिखाई देता है, कोई भी कांच है अगर वो टूट जाए तो साइड में से चमकने लग जाता है, तो चटका हुआ भाग किसके कारण दिखाई देता है? इसके कारण दिखाई देता है। कांच का चटका हुआ भाग चमकीला दिखाई देना, कांच का चटका हुआ भाग चमकीला दिखाई देता, जो चमकीला दिखाई देना, ठीक है। या पानी में हवा भरे बुलबुले जो चमकते हैं, पानी में हवा भरे जो बुलबुले होते हैं वो चमकते हुए दिखाई देते हैं, किसके कारण? इसके परावर्तनीय कारण टोटल। और भाई ज़्यादातर यही पूछा जाता है, एक तो हीरे वाला और एक जो मैं लिख रहा हूँ रेगिस्तान में मरीचिका का किसके कारण होता है? रेगिस्तान में मरीचिका किसके कारण? ये भी टोटल के कारण, पूर्ण आंतरिक परावर्तनीय कारण। और एक ये भी इम्पोर्टेंट है, पांचवा, मृग तृष्णा का कारण। मृग तृष्णा का जो कारण होता है वो भी किसके कारण होता है? इसी के कारण, टोटल के कारण, ठीक है। कौन से पॉइंट बताए मैंने? तारों का टिमटिमाना और ये सब आते हैं अपवर्तन के कारण। और जो हीरे की चमक है और भाई चटका हुआ भाग चमकीला, मतलब कि जो चमकीला भाग है वो किस में आता है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन में। कोई भी चीज़ चमकती है तो किस में आती है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन में, ठीक है। और ये चीज़ जो कोई भी चीज़ पानी में हो रही है उसको हम अपवर्तन में ले लेंगे, और चमकीला हुआ भाग परावर्तन में, पूर्ण आंतरिक परावर्तन में। रेगिस्तान में मरीचिका और मृग तृष्णा, ये आपको याद रखने इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है प्रकाश का परीकरण। प्रकाश का परीकरण। अब देखो इसमें वे चीज़ें आती हैं जो वस्तुओं का, प्राकृतिक जो चीज़ है उनकी वस्तुओं का रंग होता है जो परीकरण के कारण होता है। प्राकृतिक चीज़ की वस्तु का रंग, यही चीज़ याद रख लो, इसकी डेफिनेशन ही। प्राकृतिक चीज़ की वस्तु का जो रंग होता है वो परीकरण के कारण होता है। जैसे कि प्राकृतिक चीज़ क्या है? सूर्य का लाल, सूर्य का लाल होना, ठीक है। आकाश का नीला होना, ये सभी प्राकृतिक है। आकाश का नीला होना, ठीक है। बादलों का सफेद होना, बादलों का सफेद होना, ये सभी परीकरण के कारण होता है, ठीक है। सूर्य का लाल होना, बादलों का सफेद होना, ये सभी किसके कारण होता है? परीकरण के कारण होता है, क्योंकि इसमें प्राकृतिक चीजें, वस्तु का रंग परीकरण के कारण बदलता है, ठीक है। और जो लाल कलर है, रेड कलर, ये सबसे कम होता है, ये सबसे कम भटकता है, सबसे कम भटकता है। और जो वॉयलेट कलर है, बैंगनी कलर है, ये सबसे अधिक भटकता है, ठीक है। अब देखो आगे, जो अंतरिक्ष में व्यक्ति बैठे हैं उनको आकाश का रंग नीला नहीं दिखाई देता। अंतरिक्ष में यात्रियों को आकाश का रंग हमको कैसा दिखाई देता? हमको नीला दिखाई देता, पर उनको नीला नहीं दिखाई देता। उनको किस तरीके का दिखाई देता है? काला दिखाई देता है। किस तरीके का? काला। पेपर में ये पूछेगा, अंतरिक्ष में बैठे हुए यात्रियों को किस तरीके का रंग वो आकाश दिखाई देता है, किस प्रकार का दिखाई देता है? काला दिखाई देता है, ठीक है। और सूर्य का जो प्रकाश है, सूर्य का प्रकाश है जो, वो फोटोन से मिलकर बना है। किससे मिलकर? फोटोन से मिलकर बना हुआ है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं प्रकाश का परावर्तन। प्रकाश का परावर्तन, जो आसपास की वस्तुओं का जो रंग होता है वो परावर्तन के कारण होता है। आसपास की वस्तुओं का रंग परावर्तन के कारण होता है। जैसे कि भाई पार्श्व उत्क्रमण, इसको पार्श्व उत्क्रमण भी कहते हैं, ठीक है। जो हमको आसपास की वस्तुओं का रंग दिखाई देता है वो किसके कारण दिखाई देता है? परावर्तन के कारण के दिखाई देता है, ठीक है। जैसे कि हम बोल सकते हैं जो समतल दर्पण होता है प्रकाश का सबसे अच्छा परावर्तन माना जाता है। चलो लिख लेता हूँ, समतल दर्पण को प्रकाश का सबसे अच्छा माना जाता है, ठीक है। सबसे अच्छा परावर्तन माना जाता है प्रकाश का। और इसको हम समतल दर्पण को पार्श्व उत्क्रमण भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पार्श्व उत्क्रमण भी बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं व्यतिकरण, ठीक है, इंटरफेरेंस।
इंटरफेरेंस। इसमें से DSSC PRT में पूछा, क्या पूछा, जो साबुन में या फिर पानी में जो बुलबुले दिखाई देते हैं हमको साबुन के, वे किसके अंदर आते हैं? वो सभी व्यतिकरण के अंदर आते हैं। किसी ने DSSC PRT का पेपर दिया हो, इसके अंदर पूछा गया था, तो देख लो। साबुन के अंदर, साबुन के पानी में बुलबुले का दिखना किसके कारण होता है? इंटरफेरेंस के कारण होता है, व्यतिकरण के कारण होता है। नंबर 2, तेल का फर्श पर गिरना और उसमें रंग दिखाई देना। तेल, अब तेल जैसे कि जमीन पर गिर जाता है, कभी देखना उसमें आपको कलर दिखाई देगा, ठीक है, वो किसके अंदर आता है? वो व्यतिकरण के अंदर आता है। तेल का फर्श पर गिरना, ठीक है, और उसमें रंग दिखना, वे सभी व्यतिकरण के अंदर आता है। मोर के पंख होते हैं जो, उनके अंदर जो कलर दिखाई देता है वो भी व्यतिकरण के अंदर आता है। मोर के पंख में जो कलर होता है वे सभी व्यतिकरण के अंदर आता है। और एक चीज़ और याद रख लो, जो प्राथमिक रंग होता है अपना, प्राथमिक रंग RBG होता है। RBG से याद रखना है, प्राथमिक रंग कौन सा होता है? प्राथमिक रंग होता है अपना RBG। RBG का मतलब होता है रेड, ब्लड, ठीक है, और G से ग्रीन, ठीक है, ये अपना प्राथमिक रंग होता है, ठीक है। RBG से याद रखना है, रेड और ब्लड लिख दिया, रेड ब्लू, रेड ब्लू ग्रीन, ठीक है, ये अपना प्राथमिक रंग होता है, ठीक है। अब आगे देखते हैं विवर्तन। विवर्तन, विवर्तन के कारण क्या क्या होता है भाई? जो CD और DVD में जो हमको रंग दिखाई देता है ना, वो विवर्तन के कारण दिखाई देता है। आप कभी CD लाए हो और DVD जो उसमें रंग दिखाई देता है, कलर किसके कारण दिखाई देता है? वो विवर्तन के कारण दिखाई देता है, ठीक है। एक बार इंद्रधनुष के बारे में और बताता हूँ मैं आपको थोड़ा। हाँ, इंद्रधनुष, रेनबो जिसको बोलते हैं हम। देखो भाई, जो इंद्रधनुष का 7 रंगों में टूटना होता है ना, उसका हम प्रकाश का विक्षेपण बोलते हैं। इंद्रधनुष का 7 रंगों में टूटना, उसको क्या बोलते हैं हम? प्रकाश का विक्षेपण। प्रकाश का विक्षेपण पेपर में पूछेगा, इंद्रधनुष का 7 रंगों में टूटना क्या कहा जाता है, या किसके कारण होता है? किसके कारण? प्रकाश के विक्षेपण के कारण होता है, ठीक है। अगर और इंद्रधनुष के जो कलरों का क्रम होता है वो आपको याद रखना है, वाइब्गोर। क्या याद रखना है? वाइब्गोर, ठीक है, वाइब्गोर, VIB, वाइब, GOY, और पिछला और याद रख लेना, वाइब्गोर, ठीक है भाई। बैंगनी, ठीक है, और पिछला लाल। जो प्राथमिक, इसको 2 भागों में बांटा गया। जो प्राथमिक रंग होता है ना, प्राथमिक में तो, प्राथमिक में मैं चलो बता देता हूँ थोड़ी डिटेल में। प्राथमिक में सबसे पहले जो लाल रंग होगा, रेड कलर, ये सबसे ऊपर होगा, और जो वॉयलेट कलर होगा ये नीचे होगा। और जो द्वितीय में पूछेगा तो ये द्वितीय में जो रेड कलर होगा ये सबसे नीचे चला जाएगा, और जो बैंगनी कलर होगा, वॉयलेट कलर होगा, ये सबसे ऊपर चला जाएगा। अब देखो प्राथमिक कलर बनता कैसे है? प्राथमिक तब बनता है जब 2 बार तो अपवर्तन होगा, ठीक है, और 1 बार टोटल इंटरफेरेंस होगा, मतलब कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन होगा। मैंने बताया था पूर्ण आंतरिक परावर्तन होगा। और जो द्वितीय कैसे बनता है? द्वितीय बनता है 2 बार तो अपवर्तन, ठीक है, और 2 ही बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ठीक है। इसको हम स्पेक्ट्रम भी बोलते हैं, ठीक है। यही है, इस चैप्टर में 4 ही करेंगे, 4 चैप्टर ही करेंगे। 4 मैंने पहले करवा दिए थे, प्रोटीन, विटामिन, ठीक है, वसा और कार्बोहाइड्रेट। 8 चैप्टर हो गए हैं। 1-2 जो बाकी रह गया वो भी करवा देंगे, ठीक है। थैंक यू स्टूडेंट।